आज उनकी आवाज आपके लिए। तीसरा यूहन्ना 2 वाक्य से है, आप सब बात में उन्नति पाए। यह स्पष्ट है कि गायुस की आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा था, लेकिन शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं था। आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा होते भी शारीरिक रूप से अस्वस्थ हो सकता है। बाहरी मनुष्यत्व नष्ट हो जाता है तो भी भीतर का मनुष्यत्व दिन प्रतिदिन नया होता जाता है। शारीरिक स्वास्थ्य पोषण, व्यायाम, स्वच्छता, उचित आराम और संतुलित जीवन के अनुशासित क्रम का परिणाम है। आध्यात्मिक स्वास्थ्य भी ऐसा ही कारकों का परिणाम है। हमें स्वयं का वजन से पोषण करना है और फिर ईश्वरीय अभ्यास में उस पोषण का कार्य करना चाहिए। हमें स्वयं का स्वच्छ रखना चाहिए और इससे बचना चाहिए संदूषण और प्रदूषण जो संसार में है। जबकि व्यायाम और सेवा महत्वपूर्ण है, यह भी महत्वपूर्ण है कि हम प्रभु में आराम करें और उसके साथ संगति के माध्यम से नई ताकत हासिल करें। एक संतुलित जीवन एक स्वस्थ और सुखी जीवन है, एक ऐसा जीवन जो परमेश्वर का सम्मान करता है। आज का उनका आवाज आपके लिए। बढ़ता चला चल मांझी, तूफान से मत डर मांझी। बढ़ता चला चल मांझी। आमीन।